दोस्तों स्वागत है आपका अनीस हेल्थ यूट्यूब चैनल पर। और आज की जो वीडियो है इसमें मैं है तो आपको रेक्सकॉफ DX NF सस्पेंशन के बारे में जानकारी देने वाला हूं। तो दोस्तों आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और साथ में बेल के आइकॉन को भी दबा दीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों रेक्सकॉफ DX NF कफ सिरप है तो सिप्ला कंपनी का ब्रांड है और इसका इस्तेमाल है तो एज अ एंटी एलर्जिक, एंटी टस्यू और ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम है तो रेक्सकॉफ DX सस्पेंशन या फिर सिरप के सारी जानकारी लेंगे। दोस्तों रेक्सकॉफ DX NF सिरप है तो सिप्ला कंपनी का ब्रांड है और ये 60 ml के पैक में और 100 ml के पैक में मार्केट में अवेलेबल है। इसके 60 ml पैक की कीमत है 68 रुपये और 50 पैसे और कंपनी ने इसके अंदर डेक्स्ट्रोमिथोर्फैन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरामफेनिरामाइन मैलेट कफ सिरप के फॉर्म में डाला हुआ है। चलिए दोस्तों इसके हम यूजेस देख लेते हैं। दोस्तों इसका इस्तेमाल है तो बलगम वाली खांसी में और एलर्जी वाली खांसी में, उसी के साथ साथ एंटी टस्यू, एंटी एलर्जिक और कफ सिरप के तौर पर किया जाता है। दोस्तों इसका इस्तेमाल करने से आपको है तो नींद भी बहुत आ सकती है। दोस्तों अगर आपकी छाती भर गई हो, उसके अंदर बलगम जमा हो गया हो तो उस कंडीशन में आप है तो रेक्सकॉफ सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों इसका इसका इस्तेमाल आप है तो किसी भी तरह की खांसी में कर सकते हैं। और दोस्तों आपको बता दूं ये है तो एक शेड्यूल एच ड्रग है, तो आप इसका जब भी इस्तेमाल करें तो अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार और डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही करें। तो दोस्तों ये थे इसके कुछ यूजेस। अब हम इसके साइड इफ़ेक्ट देख लेते हैं। दोस्तों वैसे तो कंपनी के कहने के मुताबिक इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन कंपनी ने इसके अंदर जो मेडिसिन डाला हुआ है डेक्स्ट्रोमिथोर्फान हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरामफेनिरामाइन मैलेट, तो इसके साइड इफ़ेक्ट आपको हो सकते हैं, जैसे कि इसके ओवरडोज के कारण या फिर है तो इससे आपको है तो बार बार नींद जैसी शिकायत हो सकती है, यानी कि आपको नींद आ सकती है। और दोस्तों इस सिरप से आपको है तो डायरिया हो सकता है, वोमिटिंग हो सकती है, उसी के साथ साथ पेट में गड़बड़ी जैसी शिकायत भी हो सकती है। दोस्तों इस सिरप के इस्तेमाल से पहले आपको कुछ बातें याद रखनी चाहिए, जैसे कि अगर आप इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो उस टाइम में आपको है तो ड्राइविंग नहीं करना है या फिर है तो हेवी मशीनरी पे वर्क नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों इस सिरप की वजह से आपको नींद आ सकती है, तो नींद आने की वजह से आपके साथ कुछ भी हादसा हो सकता है। तो दोस्तों ये थे इसके कुछ सावधानियां। अब हम है तो इसके डोज के सिलसिले में बात कर लेते हैं। दोस्तों इसको है तो बड़े लोगों के लिए यानी कि अडल्ट पर्सन के लिए 5 ml दिन में से 4 बार दे सकते हैं, यानी सुबह दोपहर और फिर शाम में और एक रात को, यानी कि दिन में से 4 बार आप इसका डोज ले सकते हैं। बच्चों में जो 6 साल से छोटे वाले हैं या 6 साल से थोड़ा ऊपर वाले, उनको 2.5 ml देना चाहिए, यानी कि आधा चम्मच। और इनको भी आप है तो दिन में से इनको भी आप है तो दिन में से 4 बार दे सकते हैं। या फिर 2 से 6 साल वाले बच्चों को आप है तो 1 ml पिला सकते हैं। डोज के सिलसिले में आप है तो अपने डॉक्टर की भी राय ले सकते हैं। डॉक्टर के कहने के मुताबिक आप इसका डोज है तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको रेक्सकॉफ DX सस्पेंशन के बारे में सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपके मन में कोई और सवाल है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में कोई नई मेडिसिन की जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और आपकी दुआओं में मुझे याद रखिए।